हेलो दोस्तों, क्या आप जानते हैं काला नमक के कई सारे फायदे हैं। यह आयुर्वेदिक और चिकित्सीय गुणों से भरपूर होता है जो स्वास्थ्य के लिए लाभकारी होता है। इसमें प्रचुर मात्रा में आयरन पाई जाती है जो सीने में जलन, सूजन और पेट फूलने की समस्या से निजात दिला सकता है। यह उच्च रक्तचाप के रोगियों के लिए फायदेमंद होता है क्योंकि इसमें सोडियम की मात्रा बहुत कम होती है जिससे रक्तचाप बढ़ने का खतरा बहुत कम हो जाता है। इसके अलावा काला नमक के उपयोग से आँखों की रोशनी में सुधार, पाचन में मदद और आंत को स्वस्थ रखा जा सकता है। दोस्तों, इस ब्लैक साल्ट यानी कि काला नमक को स्वास्थ्य के लिए अच्छा माना गया है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ यह जानकारी आपको अच्छा लगा होगा। तो हमारे चैनल को प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। यदि आप इंस्टाग्राम में हैं तो हमें फॉलो कर सकते हैं।